अचानक दोस्तों यहाँ पर कंप्यूटर में देखा एक पंखा जो कि यहाँ पर अटक टक करके आवाज़ कर रहा था, पीछे का जो पंखा है। तो दोस्तों मैंने यहाँ पर टोटली कैबिनेट को थोड़ा मैंने ऊपर ओपन किया, लाइट को ऑफ करके। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर जैसे ओपन किया तो यहाँ पर देखा दो नाट था। और दोस्तों मैंने सोचा, मेरा याद आ गया मेरे घर पे तो एक थोड़ा ऐसा ही पंखा था। तो दोस्तों टोटली मैंने यहाँ पर जाया और दोस्तों यहाँ पर मैंने ढूंढा कि यहाँ पर मेरे घर में देख लेता हूँ तो कैसा है। तो मैंने काफ़ी ज़्यादा ढूंढने के बाद एक पंखा जो कि मेरे को यहाँ पर मिल गया है दोस्तों। ये रहा एग्जैक्टली वही पंखा है। और दोस्तों यहाँ पर टोटल मैंने देखा कि यहाँ पर जो कि सेम टू सेम। और दोस्तों दो नाट को मैंने ओपन करते ही इस पंखा को सेटअप किया और जैसे जैक था वैसे जैक को लगा दिया। फाइनली जाके मैंने यहाँ पर कैबिनेट को भी यहाँ पर अटका दिया हूँ। और दोस्तों यहाँ पर देखा हूँ दोस्तों काफ़ी आसानी से जो कि यहाँ पर सेटअप वेटअप हो चुका है, एकदम परफेक्टली ओके हो चुका है। मैंने बाद में इसको चलाया भी तो दोस्तों देखा एकदम बहुत ही अच्छा खासा जो कि वर्क भी कर रहा है।